हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज़ आशीष कुमार सिन्हा, इंग्लिश सब्जेक्ट टीचर ऑफ डीएवी पब्लिक स्कूल सीसीएल ग्रोड़ी। अगेन आई वेलकम यू ऑल इन आवर वीडियो क्लासेस। सो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल लर्न अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक ऑफ इंग्लिश ग्रामर व्हिच इज फ्रेज एंड क्लॉजेस। टुडे वी विल लर्न दिस टॉपिक। सो विदाउट फर्दर गो, लेट्स गेट स्टार्टेड। This is a very commonly asked top question. This is a very commonly asked question. So we will try to understand what they exactly are and what's the difference between these two terms. We will start with an example. Here I have written two sentences, two group of words I have written here. My best friend John is my best friend. My best friend and John is my best friend. Two group of words which we call sentence I have written here. Now we will try to identify which one is phrase and which one is a clause. Which one is a phrase and which one is a clause. We will identify both of them. Both of them are group of words, but there is a difference between both the sentences. Here, phrase is a group of words with no subject verb combination, no meaning if used alone. Phrase is a group of words. My best friend is a group of words. Phrase is a group of words with no subject verb combination, and if phrase is used alone, there is no meaning of that group of words. No meaning if used alone. अगर अकेले use किया जाता phrase का तो उसका कोई meaning नहीं होता है। और phrase group of words होते हैं जिसमें subject verb का कोई combination नहीं रहता है। There is no combination of subject verb which we call phrase, which is called phrase. The sports car, here it is a group of words with a noun and an adjective combination. Again, there is no subject verb combination here. The sports car, is sports car mein subject verb ka koi combination nahi hota. Dekho, phrase होता क्या है, फ्रेज में सब्जेक्ट और वर्ब का कोई कम्बिनेशन नहीं होता है। एंड नो मीनिंग, देर इज नो मीनिंग इफ यूज्ड अलोन, अगर इसका अकेले यूज किया जाता है तो फ्रेज का कोई मीनिंग नहीं होता है। नो मीनिंग इफ यूज्ड अलोन, एंड फ्रेज इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विथ नो सब्जेक्ट वर्ब कम्बिनेशन। सम मोर एग्जाम्पल्स हियर आई हैव रिटन विच विल क्लियर about this term phrase. The sports car, it is a group of words with a noun and an adjective, with a noun and an adjective. Yani isme bhi dekhiye subject verb ka koi combination nahi hai. Sports car, car is here noun and the sports is here the sports car, car is here noun and the sports is adjective. So again there is no subject verb combination. यानी phrase में subject और verb का combination नहीं होता है। Let's see some more examples. To watch movie, it is a group of words having verbs. It is a group of words having verbs. Again there is no subject verb combination. देखिए यहाँ पर फिर से यहाँ पर कोई subject verb का combination नहीं है। And if used alone, no meaning if used alone. अगर अकेला यूज किया जाता है तो इसका कोई मीनिंग नहीं होता है फ्रेज का। ऑन द टेबल, इट इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैविंग प्रीपोजिशन एंड नाउन। इट इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैविंग प्रीपोजिशन एंड नाउन। अगेन इसमें भी सब्जेक्ट वर्ब का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। सो अगेन आई वॉन्ट टू से phrase is a group of words with no subject verb combination, no meaning if used alone.
Now let's look at clause. Mane it doesn't have any meaning if it is used alone. So phrase are actually group of words which are used as single unit in a sentence. It doesn't have any meaning if it is used alone. Phrase does not have any meaning if it is used alone. So phrases are actually group of words which are used as single unit in a sentence. जिसका sentence में एक single unit की तरह use किया जाता है उसको हम लोग phrase कहते हैं. Phrase जो होता है वो actually group of words होता है which are used as a single unit in a sentence. जिसका sentence में एक single unit की तरह use किया जाता है. Let's look at clause. What is clause? Clause is a group of words with a subject and a verb combination. It has a complete meaning by itself. Clause is a group of words with a subject and verb combination. It has a complete meaning by itself. फ्रेज में क्या था कि सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन नहीं रहता है, बट यहाँ क्लॉज में सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन रहेगा. एंड इट हैज़ अ कंप्लीट मीनिंग बाय इटसेल्फ, और उसका खुद का अपना मीनिंग होता है. क्लॉज भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो सब्जेक्ट वर्ब, जिसमें सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन होता है और उसका खुद का अपना कंप्लीट मीनिंग होता है. टाइप्स ऑफ क्लॉज. क्लॉजेज आर मेनली डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स बेस्ड ऑन दियर यूजेज. क्लॉज को हम लोग मेनली थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं उनके यूजेज के बेस्ड पर, बेस्ड ऑन दियर यूजेज. फर्स्ट होता है इंडिपेंडेंट क्लॉज. द अदर नेम ऑफ इंडिपेंडेंट क्लॉज इज मैन क्लॉज. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस टॉपिक इन आवर प्रीवियस वीडियो व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट कम्प्लेक्स कंपाउंड कम्प्लेक्स सिंपल सेंटेंसेज. दिस टॉपिक अबाउट दिस टॉपिक वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. सो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ क्लॉजेज. इंडिपेंडेंट क्लॉज, द अदर नेम ऑफ इंडिपेंडेंट क्लॉज इज मैन क्लॉज. सेकेंड वन इज डिपेंडेंट क्लॉज, द अदर नेम ऑफ डिपेंडेंट क्लॉज इज सबॉर्डिनेट क्लॉज. एंड द थर्ड वन इज कोऑर्डिनेट क्लॉज. हियर कोऑर्डिनेट क्लॉज इज ऑल्सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट क्लॉज. कोऑर्डिनेट क्लॉज एंड प्रिंसिपल क्लॉज बोथ आर इंडिपेंडेंट क्लॉज. सो द फर्स्ट क्लॉज इज इंडिपेंडेंट क्लॉज. इंडिपेंडेंट क्लॉज इज अ कंप्लीट सेंटेंस एंड कन्वे फुल मीनिंग. इंडिपेंडेंट क्लॉज इज अ कंप्लीट सेंटेंस एंड कन्वे फुल मीनिंग. एग्जाम्पल, यू वर इन द पार्टी. इट डजेंट डिपेंड ऑन एनी अदर सेंटेंस. यू वर इन द पार्टी, हियर यू वर इन द पार्टी इज इंडिपेंडेंट क्लॉज. मैन क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज, सो मेनी नेम्स. देर आर सो मेनी नेम्स ऑफ इंडिपेंडेंट क्लॉज. मैन क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज. सो यू वर इन द पार्टी, हियर यू वर इन द पार्टी इज प्रिंसिपल क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज, बिकॉज इट डज नॉट डिपेंड ऑन एनी अनदर सेंटेंस. इसका खुद का अपना मीनिंग होता है, ये किसी अनदर सेंटेंस पर डिपेंड नहीं करता है. यू वर इन द पार्टी ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है, क्योंकि इसको अपना मीनिंग ये खुद पे डिपेंड करता है. डजंट डिपेंड ऑन एनी अनदर सेंटेंस, दैट्स व्हाई इट इज़ कॉल्ड इंडिपेंडेंट क्लॉज. इसके इस इंडिपेंडेंट वर्ड से ही पता चलता है कि ये खुद पे अपना डिपेंड करता है. डजंट डिपेंड ऑन एनी अनदर सेंटेंस. यू वर इन द पार्टी, इट कन्वेज अ फुल मीनिंग. इट इज़ अ कंप्लीट सेंटेंस एंड कन्वेज फुल मीनिंग. दैट्स व्हाई इंडिपेंडेंट क्लॉज डजंट नीड टू डिपेंड ऑन एनी अनदर क्लॉजेस ऑन एनी अनदर सेंटेंस. डिपेंडेंट क्लॉज, द अदर नेम ऑफ डिपेंडेंट क्लॉज इज सबॉर्डिनेट क्लॉज. इट इज ऑल्सो अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स. इट इज ऑल्सो अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विथ अ सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन, बट इट डज नॉट कन्वे फुल मीनिंग एंड हैंस इट इज नॉट यूज्ड एज अ सेंटेंस. डिपेंडेंट क्लॉज इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विथ अ सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन, बट इट डज नॉट कन्वे फुल मीनिंग.
एंड हैंस इट इज नॉट यूज्ड एज अ सेंटेंस। इसके ये टर्म्स ही पता चलता है कि ये किसी दूसरे सेंटेंस पे डिपेंड करता है, इट डिपेंड्स ऑन अनदर सेंटेंस टू मेक इट्स मीनिंग क्लियर। सबॉर्डिनेट क्लॉज भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जिसमें सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन होता है, बट इट डज नॉट कन्वे फुल मीनिंग, लेकिन ये फुल मीनिंग कन्वे नहीं करता है। हैंस इट इज यूज, इट इज़ नॉट यूज एज अ सेंटेंस, जिसके कारण जो है इसका यूज़ हम सेंटेंस के रूप में कभी नहीं करते हैं, क्योंकि सबॉर्डिनेट क्लॉज डिपेंडेंट क्लॉज जो है अपने मीनिंग को बताने के लिए किसी दूसरे क्लॉज के ऊपर डिपेंड करता है, दैट्स वाई इट इज़ कॉल्ड डिपेंडेंट क्लॉज। नाउ लुक एट दिस एग्जाम्पल, वैन आई कैम होम, वैन आई कैम होम, सब्जेक्ट आई सब्जेक्ट कैम वर्ब एन ऑब्जेक्ट, हियर आई सब्जेक्ट एंड कैम इज वर्ब एंड इट इज ऑल्सो अ मीनिंगफुल ग्रुप ऑफ वर्ड्स बट इट लैक्स द एंटायर थॉट। आईज वो आई सब्जेक्ट एंड कैम इज वर्ब एंड इट इज अ कंप्लीट, इट इज अ मीनिंगफुल ग्रुप ऑफ वर्ड्स, इट इज अ मीनिंगफुल ग्रुप ऑफ वर्ड्स बट इट लैक्स द एंटायर थॉट। दैट इज व्हेन आई कैम होम देन व्हाट, व्हेन आई कैम होम देन व्हाट, वी वांट टू नो व्हाट हैपेंड आफ्टर दैट, वी वांट टू नो व्हाट हैपेंड आफ्टर दैट। जब मैं घर आया तो क्या हुआ, दिस इसके इस सेंटेंस से पता चल रहा है कि ये इनकम्प्लीट है, ये पूरी तरह से इनकम्प्लीट है, पूरा कंप्लीट नहीं, ग्रुप ऑफ वर्ड्स है लेकिन ये इनकम्प्लीट है, दैट्स वाई इट इज कॉल्ड डिपेंडेंट क्लॉज। अब इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए इसको सबॉर्डिनेट क्लॉज कहा गया है, क्योंकि ये सबॉर्डिनेट कंजक्शन से स्टार्ट हुआ था। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दिस टॉपिक इन आवर प्रीवियस वीडियो व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट सिंपल कंपाउंड एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस, दिस टॉपिक हैड कम। सो दिस इज सबॉर्डिनेट कंजक्शन एंड व्हेन द सेंटेंस स्टार्ट विद सबॉर्डिनेट कंजक्शन सब्जेक्ट वर्ब, this is called subordinate clause. When sentence starts with subordinate conjunction, subject and verb, this is the pattern of subordinate clause. This is the structure of subordinate clause. इसको subordinate clause का structure बोलते हैं। जब subordinate conjunction subject और verb से start होता है तो इसको हम subordinate clause का pattern बोलते हैं। तो subordinate clause जो है अपने sentence को meaningful करने के लिए जो है उसको independent clause के ऊपर depend करना पड़ता है। तो ये व्हेन आई कैम होम इज टोटली इनकम्प्लीट, इट लैक्स द एंटायर थॉट। नाउ इफ आई से व्हेन आई कैम होम यू वर इन द पार्टी, इफ आई से व्हेन आई कैम होम यू वर इन द पार्टी, तो ये पूरा कंप्लीट एक सेंटेंस बनता है। जब मैं घर आया यू वर इन द पार्टी, तो तुम पार्टी में थे। So this is dependent clause and you were in the party is independent clause. जब इस when I came home को you were in the party के साथ connect कर दिया जाता है, जब इस dependent clause को, इस subordinate clause को, इस principal clause के साथ, इस independent clause के साथ जब जोड़ दिया जाता है, तब इसका पूरा sense निकलता है. When we connect this dependent clause with this independent clause or principal clause, the meaning is clear. Meaning of the sentence is clear completely. Some more examples, before you go to bed you have to finish your homework, this is dependent clause, you have to finish your homework is independent clause. After months of research he finally finished his novel, after months of research he finally finished his novel. So here after months of research is dependent clause, he finally finished his novel is independent clause. So these are the some examples of subordinate clause and independent clause. When we join both the clauses together, the meaning of the sentence becomes clear. Now come to the last one, this is which is coordinate clause. An independent clause, here coordinate clause is also called independent clause. An independent clause that is connected to another one of equal importance, often with a conjunctions such as and, but,
और एंड बट और येट स्टील सो मैनी कोऑर्डिनेट कंजक्शंस वी यूज इन कोऑर्डिनेट क्लॉज. He died and she married. Both the sentences, both the clauses, here both the sentences are totally independent. And these two independent clauses, have been connected, have been joined by this coordinate conjunction. This is called coordinate conjunction. So some coordinate conjunctions here I have written, students. Look at these coordinate conjunction very carefully. For, and, nor, but, yet, and, so, etc. I like sandwiches, but my sister like fish and chips. I like sandwiches here. This is one part of the sentence. My sister likes fish and chips. This is the another part of the sentence. And both the sentence are totally independent. They do not need to depend on any other sentence. That's why coordinate clause is also called independent clause. And this but is coordinate conjunction. Any coordinate conjunction, coordinate clause bhi jo hota hai, wo कोऑर्डिनेट क्लॉज भी जो होता है वो इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है, बिल्कुल पूरी तरह से इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है. और दैट इज़ कनेक्टेड टू वन अनदर ऑफ इक्वल इम्पॉर्टेंस. यानी दो सेंटेंस का जो पार्ट होता है कोऑर्डिनेट क्लॉज में वो दोनों एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं और दोनों इक्वल इम्पॉर्टेंस के होते हैं. दैट मीन्स दोनों में से किसी को जो है किसी के ऊपर डिपेंड रहने का जरूरत नहीं है. दे डू नॉट नीड टू डिपेंड ऑन एनी अदर part, they do not need to depend on any other clauses, on any other sentences, because both of the sentences are totally independent. That's why coordinate clause is also called independent clause. So my dear students, in our next video we will discuss the different part of subordinate clause. I will make one more video for this chapter, in which we will learn, we will discuss the different part of different types of subordinate clause, like noun clause, adjective clause, adverb clause. So these are three more important, these are three important subordinate clauses. We will discuss in our next video. Till then, take care of yourself. Thank you very much and have a nice day ahead.